अस्सलाम वालेकुम। ये 25 तारीख की वीडियो है और ये वाटर पंप का आप नज़ारा देख सकते हैं। ये झील का मंजर जो है वो देखें। ये दुकानों में पानी चला गया है, वाटर पंप की सारी दुकानों में लोगों की गाड़ियां बंद हो गई हैं। ये आप देख सकते हैं पूरा।